इस बिना बैटरी के सेंसर फॉसेट को हीटर टैप या सिंक टैप से कनेक्ट कर दो। फिर पानी ठंडा है तो ब्लू लाइट, नॉर्मल पानी के लिए ग्रीन लाइट और गर्म पानी पर रेड लाइट लगती है, जिससे हाथ जलने का खतरा नहीं रहता और कमाल का दिखता है। लिंक बायो में है। हर किचन में ये कमाल का डिस्पेंसर होना ही चाहिए। इसमें एक ब्रश भी आता है। सबसे पहले इसमें ऑयल, केचप या किचन के किसी भी चीज को डाल दो, फिर ऊपर से ढक्कन लगा लो। इससे जितना चाहिए उतना ही लेकर आसानी से यूज कर सकते हैं और चीजों की खराबी भी नहीं होती। काम का लगा हो तो लिंक बायो में है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हैं तो इनका लिंक बायो में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आप देखें, यहाँ ज्यादा आसानी से मिल जाएगा और अगर कोई दिक्कत होती है तो कमेंट करके बताएं। ऐसे वीडियो देखने के लिए और परचेज करने के लिए सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल लग्जरी प्रोडक्ट। अगर आप भी अपने बोरिंग बेड का लुक चेंज करना चाहते हैं तो इस हेडबोर्ड को लगाओ, जो बहुत सारे स्टाइल और डिजाइन में आते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और दिखने में भी कमाल के लगते हैं। सिंगल बेड और डबल बेड दोनों के लिए ऑर्डर कर सकते हैं। पसंद आया तो लिंक बायो में है। अगर आपके भी घर की दीवार की हालत ऐसी हो गई है तो इसे सस्ते में ठीक करने के लिए ये वॉल रिपेयर पेस्ट ले लो। इसे लगाने से दीवार नई दिखने लगेगी। दीवार में क्रैक हो, छोटे मोटे गड्ढे हो या गैप, सबको आसानी से ठीक कर सकते हैं और काफी सस्ता पेस्ट है। कांग्रेचुलेशंस गाइस। अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं, मतलब आपको हमारी वीडियोस बहुत अच्छी लग रही है, तो देर किस बात की, आप हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्काउंट और बेस्ट ऑफर के लिए चैनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये कोई नॉर्मल मसाजर नहीं है। इसे स्पेशली इंसान के हाथ जैसा डिजाइन किया है। इससे मसाज करने पर बिल्कुल असली हाथ जैसा मसाज फील होता है। ये हाथ, पैर, कमर या गर्दन का मसाज करके तुरंत ही थकान से राहत देता है। स्पेशली शोल्डर मसाज तो कमाल का करता है। ये है 2-in-1 सिंक स्प्लैश गार्ड। इसे सिंक पर रखकर यूज करो, फिर बर्तन धोते टाइम आपके कपड़े गिले होने का खतरा नहीं रहेगा। ये पानी को बाहर आने नहीं देता। साथ में एक बास्केट आता है जिसमें कुछ भी रख सकते हैं। किचन और बाथरूम दोनों सिंक पर यूज होता है। लिंक बायो में है। ये कोई नॉर्मल रिंग नहीं है, ये है सेल्फ डिफेंस रिंग। इसमें एक ब्लेड लगा है जिससे लड़कियों पर अटैक होते ही वो अपना सेल्फ डिफेंस कर सकती है। साथ में इससे बॉक्स ओपन करना या पैकेट भी कट कर सकते हैं। अपनी सिस्टर, वाइफ या गर्लफ्रेंड के लिए परफेक्ट गिफ्ट है। ये वॉल माउंटेड स्टोरेज सिस्टम आपके किचन को कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म कर देगा। ड्रिलिंग की कोई जरूरत नहीं, आप अपने हाथों से इंस्टॉल कर सकते हैं। इसमें नाइफ, यूटेंसिल्स, कटिंग बोर्ड, पेपर रोल्स, स्पाइसेस और एक्सेसरीज को रख सकते हैं। किसी भी मॉड्यूल को निकालकर कहीं भी लगा सकते हैं। तो है ना काम की चीज। अब बंद करो पुराने तरीके से चॉपिंग करना और यूज करो ये स्टेनलेस स्टील से बना स्मार्ट चॉपर, जो लहसुन, अदरक, प्याज और मिर्च जैसे चीजों को तुरंत ही बारीक कर देता है। ये हैंड प्रेस चॉपर बहुत सस्ता है। लिंक के लिए लिंक कमेंट करो, सीधा डीएम कर दूंगा। अगर आपके भी एरिया में बार बार लाइट जाती रहती है तो ये सोलर पावर बैंक लाओ। ये धूप से चार्ज होता है। फिर आप घर के सभी मोबाइल, लैपटॉप और रिचार्जेबल डिवाइसेस चार्ज कर सकते हैं। यहाँ तक कि एलईडी लाइट भी लग जाती है। डिस्चार्ज होने पर धूप में चार्ज करके हर बार यूज कर सकते हैं। बच्चों की फोन की लत छुड़वाने के लिए ये एक कमाल की चीज है। ये 3D वाटर जेली मल्टीपल कलर में आते हैं, जिससे बच्चे अपनी क्रिएटिविटी से अलग अलग टॉयज बनाते हैं। इसे लेकर वो घंटों तक खेलते रहते हैं और मोबाइल को तो भूल ही जाते हैं। सर्दियों में गर्म होने के लिए ये है पोर्टेबल स्टीम सोना बाथ। इसके स्टीमर को चालू करके इसमें बैठ जाओ, फिर आराम से बैठकर सर्दी में गर्मी का मजा लो। इसके टेम्परेचर को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और ये काफी सस्ता है। लिंक बायो में है, मिल जाएगा। सर्दियों के लिए ये है इलेक्ट्रिक हैंडल बार ग्लव्स। इसे बाइक या स्कूटी के हैंडल पर लगाकर वायर को बैटरी से कनेक्ट कर दो, फिर ये गर्म होना शुरू हो जाएगा। इससे कड़ाके की ठंड में भी हाथ गर्म रहता है। इसके टेम्परेचर को एडजस्ट कर सकते हैं। लिंक बायो में मिल जाएगा। अब दीवार में ड्रिलिंग करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये है सेक्शन होल्डर। इसे दीवार, टाइल्स, ग्लास, मेटल कहीं पर भी लगा सकते हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग होल्ड करता है, गिरने का कोई चांस ही नहीं। इस पर कुछ भी रख सकते हैं। खास बात की ये एडजस्टेबल है और एक जगह से निकालकर दूसरे जगह भी लग जाता है। ये है सोल्डरिंग गन किट। इसके पीछे वायर रोल को लगाना होता है, फिर बटन दबाते ही वायर बाहर निकलने लगती है। इससे आप इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में आसानी से सोल्डरिंग कर सकते हैं। गैजेट रिपेयरिंग शॉप में ये बहुत काम आती है और काफी सस्ती है। ऑर्डर करने का लिंक बायो में है। सर्दियों में ठंडे पानी से बर्तन धो रहे हैं तो ये सिलिकॉन ग्लव्स को पहन लीजिए, फिर आप आसानी से बर्तनों के साथ पूरा किचन धो सकते हैं। ठंडे पानी को बिना टच किए सब कुछ हो जाएगा और आपको जुकाम होने का खतरा भी नहीं होगा। पसंद आया तो लिंक बायो में है। इस गैजेट से आप किसी भी प्रोडक्ट पर अपना खुद का लोगो प्रिंट कर सकते हैं, क्योंकि ये है मिनी प्रिंटर। इसमें जो प्रिंट करना है वो टाइप करो या डिजाइन सिलेक्ट करो, फिर उसे किसी भी चीज पर आसानी से प्रिंट कर सकते हैं, चाहे वो फैब्रिक क्यों ना हो। पसंद आया तो लिंक बायो में है। ये है फिंगर रिकवरी रोबोट। इसे पेशेंट को पहनाकर चालू करो, फिर ये एक्सरसाइज करने में हेल्प करता है। इससे बिना ज्यादा मेहनत के पेशेंट की जल्दी से रिकवरी होती है। इसके स्पीड को पेशेंट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। काम का लगा हो तो लिंक बायो में है। ये है इलेक्ट्रिक हीटिंग ग्रिप कवर। इसे बाइक के ग्रिप पर लगाकर ऊपर से ये कवर लगाकर फिट कर दो, फिर बैटरी से कनेक्ट करके चालू करने पर सर्दियों में आपका हाथ गर्म रहता है। इसके टेम्परेचर को बटन से कंट्रोल कर सकते हैं। पसंद आया तो लिंक बायो में है। मोबाइल चलाते हैं तो इस गैजेट को भूल कर भी मिस मत करना, क्योंकि इसमें एक ऐसा डेटा केबल सेट आता है जिससे आप यूएसबी से टाइप सी से नॉर्मल केबल या यूएसबी-C में कन्वर्ट करके किसी भी फोन को चार्ज कर सकते हैं। आईफोन वालों के लिए तो कमाल की चीज है। लिंक बायो में है। इस गैजेट को बाइक के हैंडल पर लगाकर फिट कर दो, फिर वायर को बैटरी से कनेक्ट कर दो। अब कहीं भी मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। इसमें आपके लिए एक लाइटर भी आता है। ये वाटरप्रूफ है
है तो बारिश में भी खराब नहीं होता, इमरजेंसी में बहुत काम आता है। पसंद आया तो लिंक बायो में है। आप यकीन नहीं करोगे दोस्तों, पर ये मशीन किसी भी मेटल पार्ट्स को ज्वाइन कर देगी, क्योंकि ये कोई नॉर्मल मशीन नहीं है, ये है लेजर वेल्डिंग मशीन। ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल होती है, पर इसे चलाना बहुत आसान होता है। अगर आपको भी लेना है तो लिंक बायो में है। ये कोई नॉर्मल वाटर हीटर नहीं है, ये है ऑटोमेटिक वाटर हीटर। इसमें 2 प्लास्टिक स्टैंड लगे हैं जिससे सेफली बकेट पर रख सकते हैं। जलने का या शॉक लगने का कोई खतरा नहीं। इसके टेम्परेचर को 3 मोड पर सेट कर सकते और 2 साल की वारंटी के साथ आता है। पसंद आया तो लिंक बायो में है। ट्रैवलिंग करने वालों के लिए ये है डफल बैग। इसमें 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 14 दिन के कपड़े पैक कर सकते हैं। साइड में छोटी मोटी चीजें रख सकते हैं, फिर तीनों साइड से ज्वाइन करने पर भी बहुत जगह बच जाती है। उसमें और भी कपड़े, गैजेट्स या जरूरी चीजें डालकर पैक कर दो। फाइनली व्हील्स लगाकर। महंगे हीटर खरीदना नहीं चाहते तो ये सस्ता हीटिंग फैन ही ले लो, जो सर्दियों में आपका रूम गर्म रखता है। इसके टेम्परेचर को बटन से कंट्रोल कर सकते हैं। ये रूम में इक्वली हीटिंग करता है, जिससे रूम का कॉर्नर तक गर्म रहता है। पसंद आया तो लिंक बायो में है।